students, welcome to 11th standard. I'm here, myself Mika Chen. I'm here to teach you all accountancy. In short, we call it accounts. Till now, you have passed your first phase of your life. Now, you are starting your journey with your second phase. Till now, you have passed your first phase, that is 10th standard, with a good merit marks, with your less interest field or with your more interest field. That is physics, chemistry, bio, history, eco, geography, English, Hindi, Sanskrit. You have to study all the subjects. But after 10th, you have to move on forward with your interest field, as you have to select as what you want yourself to become in future as your career opportunities. That in which field do you have interest? What you want to make yourself as a long-term goal, what you want to become in future, what is your passion for life. Like, you have already opted for commerce, but let's say you have to first decide your long-term goal. You just can't go now. Basically, there are three streams in class 12, that is commerce, science, arts, but you can't go directly into one of these three. You have decided that you have to do something in future related to commerce. So why you have opted for commerce? But there are many more students who have opted for science also and opted for arts also. As your career opportunities, there are many streams, there are many careers for you all. Like, if anyone is interested in science and technology, they would had opted for science. If anyone who is interested in politics want to become CM, PM, then they do like history, then they would have opted for art stream. Now, your goal of your life would have been to become a chartered accountant, company secretary. You want to become a lawyer. You like sales, marketing. You want to become a financial planner. You want to become a financial manager. You want to become an entrepreneurship. Then do why you have opted for commerce. So in commerce, there are many career opportunities. Just move on with your goal. Just move on with your interest field. Like, first let us discuss what are the career opportunities for you all. Firstly, I said you that if you have opted for commerce, you can become a company secretary. That is CS. If you have opted for commerce, you can become a chartered accountant. This is the most paid job in commerce, and this is a high salaried, you can say that is most paid job in commerce background, with a professional degree. And you can move on with chartered accountant only after plus two. You can be, if anyone who wants to become and want to do MBA, they can move with commerce team right only. That means you have to decide right only that in future, if you want to do anything related to commerce, you have to decide right now only. Maybe this decision, ye decision tumhe lage ki ye bahut hi chota decision hai. But ye tumhara bahut hi important decision hai. Give some time, give some days to decide ki mujhe future mein karna kya hai. Ye nahi ki tumhare parents kya chah rahe hain, tumhare relatives kya chah rahe hain tumse. कि मे बी वो तुमसे कुछ भी चाहेंगे, लेकिन जिसमें तुम्हारा इंटरेस्ट होगा वो उस फील्ड में तुम बहुत ही अच्छा करोगे, उस फील्ड में बहुत ही हम आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हम वहाँ पे अपने मन से काम करेंगे, अपने लगन से काम करेंगे. सो व्हाट आई वाज डिस्कसिंग वाज देयर आर मेनी कैरियर अपॉर्चुनिटीज फॉर कॉमर्स. यू हैव ऑप्टेड नाउ कॉमर्स, वेलकम टू कॉमर्स स्ट्रीम. लाइक फर्स्ट आई सेड चार्टर्ड अकाउंटेंट. Secondly, company secretary. Thirdly, if you want to become a managing director of any well-known, renowned company, you can go with MBA. But there is a promotion step by step. Directly, you cannot become a managing director of any company. If you want to become an entrepreneurship, that is, if you want to make your own business and you have to decide everything by your own, by taking some risk and earning more and more profit, that is entrepreneurship. You can become a lawyer, you can become a financial planner. The most, after CA, the most important job that every CAs now do is CMA, that is Certified Management Accountant. You can do Certified Financial Accountant.
You can move into money department, you can move into finance department, production department, sales department, marketing department. That is all related to commerce. So don't be tensed, just move on, just study in a smooth way, give your best, and the career opportunities are waiting for you. Now, what I said is, as I am your accounts teacher, I'll be teaching you all accounts. Now, there are different types of accounts. There is financial accounting, management accounting, cost accounting, tax accounting, partnership accounting, joint stock company accounting, not-for-profit accounting, or you can say not-for-profit organization. That means those organization whose motive is not to earn profit, but who works for the welfare of the society. Management accounting, companies accounting, partnership accounting, auditing, advanced more accounting in that, specialized accounting. But in 11th standard, we won't be studying all the accounting. About this accounting, you will be getting knowledge step by step. Like if anyone asks you, what type of accounting have you gained knowledge in 11th standard? Then just don't simply say that I know accountancy. There are different types of accounting. In 11th standard, basically, we'll be studying about financial accounting. In 12th standard, we'll be studying about partnership accounting, company accounting, not-for-profit accounting, management accounting. All the four types of accounting we'll be studying in class 12. And in class 11, we'll be gaining the knowledge about financial accounting. So if anyone asks you, then please do say financial accounting, that I have some knowledge about financial accounting after passing your 11th standard. And after passing a 12th standard, you'll be gaining about knowledge about five types of accounting. And moving on, if you do BCom from a very good reputed college or university, then you'll be getting knowledge about auditing, income tax, direct tax, that is indirect tax, that is GST, goods and service tax, advanced accounting, specialized accounting, like that. So if you want to study with a good college or university, then you have to score a good marks in plus two section with a good percentile, or you can say with a good knowledge. And in opposite way, you can say that if you study well with a good percentile and with a good knowledge in plus two, if you get, then automatically you'll be getting a good college or university. And after that, in good colleges and universities, there are campus placement. Different types of companies come to your place to select you, to offer you the job. So after that, you don't have to decide. You just have to work for this 5 years, or mainly this 2 years. If you get good marks in plus two, automatically you can enroll yourself in a good college. And good college means good placement. And good placement means more early you will be getting your job. And you will be on it. And if you don't get good marks, you won't be in a good college, you won't be getting a good job with a good salary. There are different types of company who come at the college footsteps to offer the students job. Deloitte company, Apple company, Google company, different types of bank, ICICI bank, Axis bank, Genpact company, Concentrix company. The different types of companies who come to your colleges to give you a job. That totally depends on you, that how do you pass your this way. Now, coming back to the 11th standard, coming back to the foundation class of plus two, there are basically five subjects that you will be studying in 11th standard. The first one that I told you, accountancy, that I'll be teaching you. The second one is business studies, and business studies is only called commerce. So don't confuse with commerce and business studies. Commerce is only called business studies, and business studies is only called commerce. The third one is economics. In accountancy, in class 11, you will be in accountancy, you will be getting knowledge about what? That everything is around you all only. Everything is around you in a practical way. That only we have to do it in solve that we have to do it in a standard format. That is, if your father is a businessman, then your father purchases goods from anyone, sale goods to anyone.
He purchases goods on cash also. He sold goods on credit also. Purchases goods on credit also. Sold goods on in cash also. So he maintain his books of accounts. जैसे भी वो अपने books of accounts को maintain करते हैं, वो बस अपने तरीके से maintain करते हैं. अब वो अपने, that is, you can say जो अपने वो तरीके होते हैं, वो बस कौन समझ पाते हैं? उनके family members या वो? क्या कोई एक बैंकर समझ पाते हैं? जहाँ कभी कभी इनकेस तुम्हें अगर लेट्स से योर फादर को कभी तुम्हें लोन का ज़रूरत हो, तो क्या वो बैंक को वही अपने वे ऑफ मेंटेनिंग अकाउंट्स को जाके वो प्रेजेंट कर देंगे? नहीं. किसी भी तरीके के बैंकर्स, डेटर्स, क्रेडिटर्स, लेट्स से तुम्हारी कंपनी बहुत, तुम्हारी जो भी बिजनेस है कभी किसी ईयर में बहुत अच्छा ग्रो कर रही है, ईयर बाई ईयर बहुत अच्छा ग्रो कर रही है, तो कोई तुम्हारी कंपनी में, कोई तुम्हारे बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहते हैं. लेकिन कोई भी इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट नहीं करेंगे जब तक तुम उसे अपने फाइनेंशियल अकाउंट्स को, लेट इज़ अकाउंटेंसी को शो नहीं करोगे, उसे प्रेजेंट नहीं करोगे, अपने अकाउंटिंग डाटाज उन्हें प्रेजेंट नहीं करोगे. क्योंकि पहले वो दैट पर्टिकुलर पर्सन विल सी दैट वेदर अगर हम उसकी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो क्या मुझे इन्वेस्टमेंट से गुड रिटर्न मिल रहा है, क्या मुझे इन्वेस्टमेंट से हाई रेट ऑफ रिटर्न मिल रहा है. तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ यूजर्स हैं जो हमारे अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन को यूज़ करते हैं. लेट्स सी गवर्नमेंट को हम टैक्स पे करते हैं, तो गवर्नमेंट भी कभी कभी हमारे कंपनी, हमारे बिजनेस में आके हमारे स्क्रूटनी करती है. स्क्रूटनी मीन्स चेक करती है कि वेदर हम अपने अकाउंट्स को अच्छे से प्रेजेंट कर रहे हैं कि नहीं, वेदर क्या हमारे बिजनेस में जितने भी सेल्स हो रहे हैं क्या हम उससे अपनी कम सेल्स दिखा रहे हैं, कम सेल्स प्रेजेंट कर रहे हैं. कम सेल्स प्रेजेंट कर रहे हैं तो जितना हम सेल्स प्रेजेंट करते हैं उतने में ही तो हम टैक्स पे करते हैं गवर्नमेंट को. तो कम सेल्स प्रेजेंट करने से कम टैक्स जाएगी गवर्नमेंट को. तो क्या हम ये इसमें कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं? क्या गलत कोई फ्रॉड तो नहीं कर रहे हैं? कोई मिसरिप्रेजेंटेशन तो नहीं कर रहे हैं? तो इसीलिए हम लोग बस अकाउंटेंसी को ये टोटल चीज़ें, गुड्स परचेज, सेल्स, गुड्स खरीदना, एसेट्स खरीदना डिफरेंट टाइप्स ऑफ बिजनेस के लिए, अपने बिजनेस के लिए इसको मेंटेन सभी पर्सन करते हैं. सभी पर्टिकुलर पर्सन अपने बिजनेस के प्रॉफिट एंड लॉस जानना चाहते हैं. बट तुम्हें ये अकाउंटेंसी को किसी एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट, किसी एक वेल नोन फॉर्मेट में तुम्हें प्रेजेंट करना ज़रूरी है. क्यों? क्योंकि वो स्टैंडर्ड फॉर्मेट और वो वेल नोन फॉर्मेट ऑल ओवर इंडिया या ऑल ओवर वर्ल्ड सभी लोग उसी फॉर्मेट में प्रेजेंट कर रहे हैं. इस रीज़न से नहीं, क्योंकि इसलिए प्रेजेंट करना ज़रूरी है क्योंकि हम जिस भी तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं वो सभी यूज़र्स के लिए, चाहे वो इंटरनल यूज़र्स हो, दैट इज़ अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर के यूज़र्स हो, चाहे हमारे ऑर्गेनाइजेशन के बाहर के यूज़र्स हो, दैट इज़ एक्सटर्नल यूज़र्स, सभी वो इन्फॉर्मेशन, वो अकाउंटिंग डाटा को यूज़ कर सके. दैट्स वाई इट इज़ नेसेसरी फॉर अस टू प्रेजेंट आवर अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन इन अ स्टैंडर्ड फॉर्मेट, इन अ वेल नोन फॉर्मेट, और यू कैन से इन एन इंडियन फॉर्मेट और एन इंटरनेशनल फॉर्मेट टू बी अंडरस्टूड बाय ऑल द पीपल. लेट इज़ हम अपनी इन्फॉर्मेशन, लेट्स से कभी इन फ्यूचर मुझे अपने बैंक से लोन लेने की ज़रूरत पड़ गए तो बैंक वाले हमारी इनकम टैक्स, हमारी GST जो हम उन्हें रिटर्न भर रहे हैं, दैट इज़ गवर्नमेंट को रिटर्न भर रहे हैं, तो वो प्रीवियस ईयर्स के हमसे क्या मांगेंगे? इनकम टैक्स के पेपर्स मांगेंगे. तो हम उसे क्या प्रेजेंट करेंगे? अपने तरीके के बनाए हुए अकाउंटेंसी को, कि वो तरीका जो हम अगर बैंक को प्रेजेंट करें तो वो भी उस फॉर्मेट को समझ पाए, कोई हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करने चाहे तो वो इन्वेस्टर्स भी समझ पा रहे हैं, गवर्नमेंट्स भी हमारी इन्फॉर्मेशन को समझ पा रहे हैं, मैनेजमेंट भी समझ पा रही है. क्योंकि ओनर्स अपने बिजनेस में खुद से अकाउंटेंसी नहीं करते हैं. अब लेट्स से कि ओनर्स बहुत सारे अपने अकाउंटेंट को अपनी कंपनी में 10 तरीके के अकाउंटेंट्स को रखे हुए हैं, तो 10 तरीके के अकाउंटेंट्स वो अपने तरीके से अगर बनाएंगे और ओनर क्या उसे समझ पाएंगे? नहीं समझ पाएंगे. तो इसलिए सभी को एक ही तरीके से बनाना ज़रूरी है कि सभी तरीके के यूज़र्स उसे यूज़ कर पाए. हमारे इम्प्लॉइज़ को भी इन्फॉर्मेशन का ज़रूरी है, क्योंकि इम्प्लॉइज़ को हमेशा उसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करने का मन होगा जहाँ उन्हें इंक्लूडिंग सैलरी से डिफरेंट टाइप्स ऑफ बोनस मिलेगा, डियरनेस अलाउंसेज मिलेंगे, डिफरेंट टाइप्स ऑफ अदर अलाउंसेज भी मिलेंगे. उन्हें कभी भी वैसे ही ऑर्गेनाइजेशन में काम करना अच्छा नहीं लगेगा जहाँ पर उनका कोई फ्यूचर सिक्योर नहीं है, या उन्हें ये ना लगे कि आज हम यहाँ काम करें, आफ्टर 2 to 3 years आई विल हैव टू चेंज माई कंपनी. तो टाइम टू, और अगर लेट्स से कि कल से ही वो कंपनी बंद होने वाली है, लेट्स से कि आफ्टर अ मंथ वो कंपनी वो बंद होने वाली है, तो आज से अगर वो अकाउंटिंग डाटा को वो यूज़ करेंगे, पर डे अगर वो अकाउंटिंग डाटा को देखेंगे या मंथली अगर वो अकाउंटिंग डाटा को देखेंगे तो वो क्या उन्हें उससे क्या हो जाएगा? इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा हर वो इम्प्लॉइज़ जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम कर रहे हैं, तो अपने वो नेक्स्ट जॉब, क्योंकि कंपनी बंद हो जाएगी तो वो इम्प्लॉइज़ कहाँ जाएंगे, तो अपने लिए वो नेक्स्ट जॉब पहले से ही तैयार रखेंगे, तो उन्हें भी इन्फॉर्मेशन का ज़रूरी है. तो इसी तरीके से बहुत सारे यूज़र्स हैं जिसे ये अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन का ज़रूरत है. तो ये सब अकाउंटेंसी में हम लोग करेंगे. अकाउंटेंसी में हम लोग यही पढ़ेंगे कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रांजेक्शन जो हमारे बिजनेस में हो रहे हैं, कि किसी ने आया गुड्स परचेज किया, दिन भर में बहुत सारे कस्टमर्स आते हैं और दिन भर में कुछ मेरी पर्सन है जिनसे हम गुड्स खरीदते हैं, तो सभी को हम लोग क्या करना है? मेंटेन करना है. तो ये सब काम हम लोग कहाँ करेंगे? अकाउंटेंसी में करेंगे. एट द एंड ऑफ द ईयर हम क्या जानेंगे कि हमने कितना गुड्स परचेज किया, पूरे साल में कितना गुड्स मैंने सेल किया, क्या पूरे साल में मेरा कोई गुड्स लॉस हुआ, क्या गुड्स मेरा किसी रीज़न से किसी भी तरीके का एक्सीडेंट आया मेरे गुड्स में,
हमारे बिजनेस में प्रॉफिट कितना हुआ, हमारे बिजनेस में प्रॉफिट नहीं है तो लॉस कितना हुआ, हमारे बिजनेस के एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ की पोजीशन क्या है, एट लास्ट हमारी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है बिजनेस में, क्या हम मेरा फाइनेंशियल स्ट्रेंथ अच्छा है कि वीक है क्या स्ट्रांग है। तो ये सब इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ से मिलेगा, अकाउंटेंसी से मिलेगा, जो हम लोग पढ़ेंगे फर्दर। कमिंग टू द नेक्स्ट इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स में हम लोग क्या पढ़ेंगे, इकोनॉमिक्स में लेट्स से कि जैसे सेंसेक्स निफ्टी ये सब के प्राइसेस क्या होते हैं, इंक्रीज होते हैं डिक्रीज होते हैं, बहुत सारे इकोनॉमिक साइकिल्स होते हैं बिजनेस में। कभी हमारा बिजनेस क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, दैट इज़ हमारे सभी चीज़ प्रोडक्ट्स के प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं, हमारे कंट्री में इन्फ्लेशन आ गया है, कभी हमारे कंट्री की सिचुएशन क्या हो गई है, डिप्रेशन आ गया है, कभी हमारे कंट्री में डिप्रेशन आ गया है, कभी हमारे कंट्री में डिवैल्यूएशन आ गया, मतलब हमारे इंडियन करेंसी का प्राइस दूसरे कंट्री के अकॉर्डिंग कम हो गया, डिवैल्यूएशन आ गया। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ हमारे ग्राफ्स क्या हो रहे हैं हमारे इकोनॉमी के, इकोनॉमिक्स में क्या पढ़ेंगे, इकोनॉमी के बारे में पढ़ेंगे कि इकोनॉमी में हमारे क्या हो रहे हैं, पोजीशन क्या है, हम अपग्रेड कर रहे हैं कि डाउन जा रहे हैं, डिफरेंट डिमांड क्या है किसी भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का, कि हम कस्टमर्स किस टाइप के कमोडिटीज चाहते हैं मार्केट में विद अ रीजनेबल प्राइस एंड अ गुड क्वालिटी, और वो प्रोड्यूसर्स किस तरीके का सप्लाई दे रहे हैं हम कंज्यूमर्स के, क्या वो हम कस्टमर्स का डिमांड फुलफिल कर पा रहे हैं। ज़्यादा प्राइस में हम लोग कम डिमांड करेंगे, कम प्राइस में वी कस्टमर्स विल डिमांड मोर, तो मोर द प्राइस लेस द डिमांड, हायर द प्राइस लेस द डिमांड, लेस द प्राइस मोर द डिमांड, सप्लाई जितना ज़्यादा सप्लाई, जितना ज़्यादा प्राइस उतना ज़्यादा सप्लाई, तो डिमांड सप्लाई। अब ये जो डिमांड एंड सप्लाई उसकी परसेंटेज कितने से वो इंक्रीज हो रहे हैं, कितने से वो इंक्रीज हो रहे हैं, क्या परसेंटेज है उसका, तो ये सब के बारे में हम लोग कहाँ पढ़ेंगे, इनकम के अकॉर्डिंग हमारे कितने तक किस टाइप के गुड्स हम लोग खरीद सकते हैं, तो ये सब के बारे में इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ मिलेगा, इकोनॉमिक्स में मिलेगा। कंज्यूमर्स के बिहेवियर क्या है रिगार्डिंग मार्केट, प्रोड्यूसर्स की बिहेवियर क्या है रिगार्डिंग मार्केट, डिफरेंट टाइप्स ऑफ मार्केट में कॉम्पिटिशन क्या होता है, दैट इज़ मोनोपोली चलते हैं कि एक सिंगल सेलर है मार्केट में, दैट इज़ लाइक रेलवे लाइक इलेक्ट्रिसिटी, कि बहुत सारे हैं सेलर, दैट इज़ देर इज़ अ परफेक्ट कॉम्पिटिशन, मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिशन और हम मोनोपोली और ऑलिगोपोली। तो ये सब की इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ मिलेंगे, इकोनॉमिक्स में मिलेंगे। कमिंग टू द नेक्स्ट बिजनेस स्टडीज, दैट वॉट इज़ कॉल्ड कॉमर्स, कॉमर्स में हम लोग को क्या पता चलेगा कि बिजनेस स्टडीज कि बिजनेस कैसे करते हैं मार्केट में, कि लेट्स से कि तुम्हें कोई एक बिजनेस करना है तो उसे तुम्हें प्लान कैसे करना है, लेट्स से कि हम प्लानिंग कर लें कि मुझे ये बिजनेस करना है तो हम उसे ऑर्गेनाइज कैसे करेंगे, कि हमें क्या क्या रिसोर्सेज का ज़रूरत है, हम प्लान तो कर लिए कि हम इस चीज़ का बिजनेस करेंगे तो उस चीज़ के लिए हमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज का भी ज़रूरत होगा, लेट्स से हम रिसोर्सेज तो खरीद लिए लेकिन हमें उस रिसोर्सेज को मेंटेन करने के लिए, लेट्स से कि हम किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन स्टार्ट करें तो हम स्टार्ट तो कर दिए तो हम लोग ऑर्गेनाइज कर लिए उससे रिलेटेड जितने भी हमें ज़रूरत है मैन पावर रिक्वायरमेंट के या डिफरेंट टाइप्स ऑफ फिजिकल रिसोर्सेज के, तो हम लोग सब ले आए तो ऑर्गेनाइज कर लिए, लेकिन अब उस टाइम के कौन कौन से स्किलफुल पर्सन है, किस टाइप के हमें स्किल्स स्किलफुल पर्सन को मैन पावर स्किल्स को हमें अपनी कंपनी में हायर करना होगा कि जो उस चीज़ में मैक्सिमम आउटपुट प्रोड्यूस कर सके विथ मिनिमम प्राइस और गुड क्वालिटी के प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस कर सके विथ रीजनेबल प्राइस, तो इस चीज़ को हम किस टाइप के हमें मैन पावर का ज़रूरत है, दैट इज़ ह्यूमन रिसोर्सेज। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एचआर कंपनीज के क्या करते हैं, जैसे व्हाट आई सेड कि एचआर क्या करते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ, इसी तरीके से डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉलेजेस में यूनिवर्सिटीज़ में जाके हमें मैन पावर स्किल दैट इज़ हम ह्यूमन के रिसोर्सेज का, कि मेरा वो स्किल्स यूज़ करिए वो उस पर्सन का स्किल्स यूज़ करिए, डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टूडेंट्स को वो लेके जाती है कि इस पर्सन के स्किल्स, इस स्टूडेंट के स्किल्स हमारी कंपनी के लिए बहुत अच्छे हैं, तो ये सब काम कौन करती है, एचआर करती है, हमें रिक्रूट करती है, फिर हमें क्या करती है डायरेक्ट करती है सुपरवाइज करती है, या पैसे से काम करेंगे तो हमारी कंपनी बहुत अच्छे अच्छे लेवल पे जाएगी, फिर इनकेस अगर हमारा डेविएशंस हो गया, लेट्स से कि हमने बजट बनाया था 1,00,000 रुपीज़ का लेकिन हमारा बजट चल गया 1,20,000 का, तो इस टाइप का डेविएशंस क्यों आया, हमें अपना 20,000 डिक्रीज करना है, बजट 1,00,000 का ही खर्च करने का था विद दैट कि हमें इतना ही आउटपुट प्रोड्यूस करना है विद रुपीज़ 1,00,000, तो ये बजट हमारा ऊपर कैसे चल गया, तो ये सब के बारे में हमें कहाँ इन्फॉर्मेशन मिलेगा, कि बिजनेस से रिलेटेड हमें कहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिलेगा, बिजनेस स्टडीज़ में, कि बिजनेस क्या होता है, बिजनेस का मेन मोटिव क्या होता है, कोई भी चीज़ का बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं टू अर्न प्रॉफिट, तो इसी चीज़ को तीन तरीके से, बिजनेस एक्टिविटीज़ को तीन तरीके से बांट दिया गया है, बिजनेस क्या होता है, फिर प्रोफेशन क्या होता है, लाइट्स टीचर डॉक्टर लॉयर ये सब क्या दे रहे हैं, अपनी सर्विसेज दे रहे हैं लेकिन ये प्रोफेशन है क्योंकि इसमें तुम्हें कुछ नॉलेज का ज़रूरत है, तो बस यहाँ पे भी हम अपने क्या करें, तरह का बिजनेस कर रहे हैं लेकिन ये क्या है, बिकॉज ये बहुत ही पर्सनलाइज जॉब है दैट इज़, तो इसलिए क्या है वो प्रोफेशन कहलाता है। नेक्स्ट इज़ एम्प्लॉयमेंट, लेट्स से कि हम किसी के यहाँ काम कर रहे हैं तो वो मुझे क्या कर रहे हैं, कहीं पे हम गुड्स प्रोड्यूस कर रहे हैं तो वो मुझे क्या दे रहे हैं, वेजेस दे रहे हैं,
मतलब हम ऐसे लेबर कहीं काम कर रहे हैं, वहाँ क्या मिल रहा है मुझे, वेजेस मिल रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, अपने फिजिकल लेबर यूज़ कर रहे हैं। लेकिन अगर विथ मेंटल एंड फिजिकल हम दोनों तरीके से अपने यूज़ करते हैं तो वहाँ मुझे सैलरी मिलता। तो यही सब के बारे में इन्फॉर्मेशन तुम्हें कहाँ मिलेगा, बिजनेस स्टडीज़ में मिलेगा। तो बेसिकली दे आर फाइव टाइप्स ऑफ सब्जेक्ट दैट यू विल बी स्टडिंग इन क्लास 11। द फर्स्ट वन आई सेड यू इज अकाउंटेंसी, द सेकंड वन इज बिजनेस स्टडीज, एंड द थर्ड वन इज इकोनॉमिक्स। एंड आफ्टर दैट विल बी स्टडिंग अबाउट हिंदी और इंग्लिश। And the fifth subject depends on the different types of schools, colleges, what do they give you? Entrepreneurship, Hindi, music, physical education.